लड़का नींद में उठता है, फ्रिज खोलता है। थोड़ा दूध पी लूं? अचानक फ्रिज के अंदर से आवाज आती है, ठंडा ठंडा, कूल कूल। लड़का चीखता है, भूत। पर फ्रिज में बैठा है उसका पापा दूध का ग्लास लिए। एसी खराब है, यहाँ ठंडा मिल रहा है। लड़का डरते डरते बोलता है, पापा फ्रिज में वाईफाई भी है क्या? नहीं, पर शांति बहुत है, माँ की डांट नहीं। अचानक पीछे से माँ चिल्लाती है, अब दोनों को फ्रीजर में बंद कर दूं क्या? दोनों चुपचाप फ्रिज का दरवाजा बंद कर लेते हैं। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब एंड सेंड टू योर फ्रेंड्स।